الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا يا رب العالمين معزز بھائیو محترم ساتھیو اور ہماری ماں اور بہنوں یہ درس نمبر 14 ہے باب التیمم کا اور حدیث نمبر 10 جس کی تشریح یا جس حدیث کی تخریج مکمل میں نے کی سابقہ درس میں یہ حدیث کے متعلق بات جاری ہے پھر سے متوا حدیث وعن علی رضی اللہ عنہ قال انکسرت احدى زندیہ فسألت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فأمرني أن أمسح على الجبائر علی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میرے ایک کلائی کا جوڑ یعنی گٹا ٹوٹ گیا تو میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے وضو کے بارے میں پوچھا تو آپ نے مجھے پٹیوں پر مسح کرنے کا حکم دیا ادھر جو لفظ ہے احدى زندیہ زا پر زبر ہے نون پر جزم ہے سکون ہے دال پر زبر ہے اور پھر اس کے بعد یا پر تشدید ہے یہ تثنیہ زند زند کا مثنی یعنی دو زند زندین زندین ہے اس کا مفرد ہے زند زند سے مراد یہ دیکھیں زند سے مراد یہ پورا یہ یہاں تک یہ پورا اس کو زند کہتے ہیں اس کو پورے کو زند کہتے ہیں جس طرح کہ الجوہری نے ذکر کیا یہ لغوی ہے الزند موصل طرف الذراع في الكف وهما زندان الكوع والكرسوع اور کہتے ہیں ایک دو زند ہوتے ہیں اس کو کہتے ہیں ادھر والی جو ہڈی ہے یہاں سے لے کر کوہنیوں تک اس کو کہتے ہیں کوع اور دوسری جو ہڈی ہے چھوٹی جو انگلی ہے اس کے سامنے سے لے کر اوپر تک اس کو کہتے ہیں کرسوع تو یہ ہڈی یہ ہے جس کو اردو میں کلائی کہتے ہیں گٹا کہتے ہیں تو علی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ہماری یہ کلائی کا جوڑ یعنی گٹا ٹوٹ گیا تو میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں وضو کے متعلق پوچھا تو آپ نے کہا آپ نے اجازت دی ہمیں حکم دیا کہ ہم جبائر پر مسح کریں جبائر سے مراد کیا ہے الجبائر یہ جمع جبیرہ جمع جبیرہ یہ جبیرہ کس کو کہتے ہیں کپڑے کا ٹکڑا یا لکڑی کا ٹکڑا جسے ٹوٹی ہوئی ہڈی پر مضبوطی سے لپیٹ کر باندھا جاتا ہے پہلے تو وہاں لکڑی ہوتی تھی یا کپڑے سے اب تو پلاسٹر ہے کہ نہیں اور نئے نئے ماشاءاللہ موٹے ایک قسم کے کپڑے وغیرہ سمجھیے چوٹ کے اعتبار سے کس طرح ٹوٹا ہو اس اعتبار سے اس کو باندھا جاتا ہے تاکہ آدمی حرکت نہ کر سکے ہاتھ یا پیر میں کبھی کبھی گلے میں اور جگہوں پہ اللہ المستعان اللہ تعالیٰ ہم سبھی کو ہر قسم کی بیماریوں سے پریشانیوں سے بچائے اور ہم سبھی کو اپنے امن و امان اور حفاظت میں رکھے اور تمام مسلمانوں سے تو اس میں یہ پرانے یہ داخل ہے جبیرے اور اس میں پلسٹر بھی داخل ہے والجبائر ابن حجر رحمہ اللہ کہتے ہیں بسند واہن جدن واہن سے مراد کیا ہوتا ہے کمزور اور جدن یعنی نہایت ہی کمزور نہایت ہی کمزور اور ضعیف حدیث اور جو حدیث بھائی وہ ضعیف جدن ہے کیا اس کی تقویت ہو سکتی ہے اگر اور روایت آ جائے اگر اور روایت آ جائے اس سے تقویت ہوگی صحیح روایت سے نہیں جب اگر صحیح روایت ہے تو ضعیف بھائی کہہ رہے ہیں اگر صحیح روایت ہے تو تقویت مل جائے گی بہت اچھا ماشاءاللہ کوشش اچھی ہے لیکن جب یہ ضعیف جدن اور صحیح ہے تو ضعیف جدن کو گولی مارے بروا کر دے صحیح کو لے لے ضرورت ہی نہیں ہے اس کی تو ضعیف جدن کی تقویت نہیں ہوتی ضعیف جدن جو حدیث ہے اس کی تقویت نہیں ہوتی ہے اور نہ اس کو ہم لے سکتے ہیں شواہد اور متابعات میں تاکہ اور حدیثیں آ گئی تو اس سے اس کا سپورٹ مل جائے گا نہیں اس لیے ضعیف جدن وہ تقریباً خلاص اس کو چھوڑ دیا جاتا ہے اس پر عمل نہیں کیا جاتا ہے خاص تباوی کے بارے میں عمرو بن خالد کذاب ہوتا خلاص اچھا لیکن ابھی سوال آئے گا پھر اس حدیث سے کیوں استدلال کیا جا رہا ہے تو نہیں اس حدیث سے بس استدلال نہیں کیا جا رہا ایک اور حدیث پیش کیا جا رہا اور اس حدیث کے بعد پھر حدیث سے جو مستنبط فائدے ہیں وہ پیش کیا جائے گا تو دوسری جو حدیث ہے وہ بھی پیش کر رہا ہوں باب التیمم کا
और इसके बाद सिर्फ एक हदीस और बाकी रहेगी बेदन अल्लाह बाब तैमूम की, और उसके बाद ये बाब मुकम्मल हो जाएगा। हदीस पेश कर रहा हूँ। وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما في الرجل الذي شج فاغتسل فمات إنما كان يكفيه أن يتيمم ويعصب على جرحه خرقة ثم يمسح عليها ويغسل سائر جسده رواه أبو داود بسند فيه ضعف وفيه اختلاف على رواته। حضرت جابر رضي الله عنه سے उस शख्स के बारे में मरवी है जिसके सर पर जख्म आया था और उसी हालत में उसने गुस्ल कर लिया और वफात पा गया था। उसे तो इतना ही काफी था कि तयम्मुम कर लेता और अपने जख्म पर पट्टी बांधकर मसह करता और बाकी बदन को धो लेता। इस रिवायत को अबू दाऊद ने ज़ईफ सनद के साथ रिवायत किया है और इसके एक रावी पर इख्तिलाफ है। इसके माने सनद के एतबार से इसमें कुछ बात लंबी है, लेकिन इख्तिसार से कोशिश करने की या इख्तिसार से पेश करने की कोशिश करूंगा। इस हदीस की तखरीज अबू दाऊद ने की है, जिस तरह की इब्न हजर रहमहुल्लाह ने जिक्र किया अपनी किताब अस-सुनन में पेज नंबर 61 हदीस नंबर 336 किताब अत-तहारा बाबुन फिल मजरूही यतयम्मम। قال حدثنا موسى ابن عبد الرحمن الأنطاكي حدثنا محمد ابن سلمة قراء سند أبو داود كأيسه جو سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں। عن الزبير ابن خريج روایت کرتے ہیں زبير بن خريج سے, جو روایت کرتے ہیں عطاء ابن ابي رباح سے, جو روایت کرتے ہیں کن سے جابر ابن عبد الله رضي الله عنهما سے। पूरी हदीस पेश कर देता हूँ ताकि हदीस मुकम्मल समझ में आ जाए, इसलिए कि इब्न हजर रहमहुल्लाह ने बहुत ही इख्तिसार से पेश की। जाबिर रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं, खरजना फी सफरिन फअसाब रजुलन मिन्ना हजरुन फशज्जहु फी रअसिही थुम्मा इहतलम, कि हम लोग एक सफर में निकले तो हम में से एक आदमी के सर पर एक पत्थर आया लगा, किसी ने फेंका होगा फसदर गैर फसदर अल्लाहु आलम, जिससे उसका सर फट गया, सर फट गया और उसके बाद फिर इहतलाम जुनूबी हो गया। फसअला अस्हाबहु, तो उसने अपने साथियों से सवाल किया, फतवा पूछा। فقال هل تجدون لي رخصة في التيمم, या तुम लोग समझते हो कि हमारे लिए जायज है, इस मसले में आसानी है, यानी गुस्ल करने के बजाय मसलन तयम्मुम कर लूं, मैंने मसला वाजह था कि गुस्ल वाजिब है जनाबत के बाद, लेकिन इनको अल्लाह आलम अभी नहीं पता था कि तयम्मुम कर लेना जायज है ऐसी हालत में, बीमारी की हालत में। فقال هل تجدون لي رخصة في التيمم, فقالوا ما نجد لك رخصة وانت تقدر على الماء, कि हमारे पास ऐसी कोई आसानी तो नजर नहीं आ रही है जबकि तुम पानी इस्तेमाल कर सकते हो। बहरहाल उसने गुस्ल किया और गुस्ल के बाद उसकी मौत वाकई हो गई। فلما قدمنا على النبي صلى الله عليه وسلم اخبر بذلك النبي صلى الله عليه وسلم, بعد جب پہنچے تو سبحان اللہ صحابہ کرام کی عادت ہی پہنچا دیتے اول بول تاکہ آئندہ وہ غلطی پھر نہ ہو اور اس میں شرعی جو مسئلہ ہے آپ واضح کر دیں تاکہ بعد میں پھر ایسی کوئی مصیبت پھر نہ آئے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا قتلوه قتلهم الله, اللہ انہیں قتل کرے, انہوں نے اس کو قتل کیا۔ على سألوا إذا لم يعلموا, جب انہیں علم نہیں تھا تو سوال کر لینا چاہیے۔ فإنما شفاء العين, ادھر اب سوال کس سے سوال کر لیں, انہوں نے آپس میں تو پوچھا, بمعنی مؤخر کر سکتے تھے, جہاں جان کی بات ہے کچھ نہیں سمجھ میں آیا مؤخر کر لیتے, بعد میں آ کر سوال کر لیتے۔ فإنما شفاء العين الجهل, یا فإنما شفاء العين يعني الجهل السؤال, اس لیے کہ جاہل کا جو علاج ہے وہ کیا ہے, سوال ہے, और वो जो जाहिल सवाल नहीं करता अपने से इजहाद करेगा अपने से फतवा देगा तो ये जाहिल मुरक्कब हो जाता भाई, और हर जगह जहालत से माफ नहीं है। कुछ लोग ये समझते हैं, कुछ ऐसे भी हैं, कुछ लोग कहते हैं यार ऐसे दुरूस में नहीं जाओ, ये इल्मी दुरूस नहीं सुनो, क्यों, इसे जब सुनोगे तो बहुत सी बातें वाजे होंगी। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अब वाजिब हो जाएगा अमल करना, अब वाजिब हो गया तो तुम्हारी पकड़ होगी, नहीं सुनो दूर रहो जब तक जाहिलो माफ, जब तक जाहिल माशाल्लाह, यानी माशाल्लाह देखिए जहालत से माफ है
लेकिन खुद यहां फतवा दे रहे हैं, यहां तो बहुत बड़े आलिम बन रहे हैं, इसके लिए भी सवाल करना चाहिए उन्हें ना, इधर खुद से फतवा दे रहे हैं। रूहा इनको चाहिए कि सवाल करें अहले इल्म से कि जो आदमी कसदन इल्म नहीं सीख रहा है और वो जाहिल है और इबादतें उल्टी सीधी कर रहा, क्या माफ है? यहां तो खुद फतवा दे दी है, खुद अपना फतवा दे रहे हैं। उसके लिए काफी था कि तयम्मुम कर ले, मूसा जो है इसमें कहा है, मूसा अबू दाऊद के जो शेख है उनसे शक वाक़ हो गया कि यासिबा का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया या यासिबा, उन दोनों का माना है बांधना। आला जुर्ही खिरका, जहां चोट लगी थी, जहां जख्म हुआ था, बांध लेते कपड़े से अच्छे तरीके से, फिर उस पर मस्क कर लेते तो मयम सहवालिया वयम सिल सा जसदी, उसके बाद बाकी जसद को धुल लेते। ये पूरी भाई हदीस इस तरह अबू दाऊद ने, जिसका हवाला इब्न हजर ने दिया। अब इब्न हजर ने जिस तरह हदीस साबित की है अपनी किताब बुलूगुल मराम में, अल्फाज कैसे हैं, मुख्तसर है या मुकम्मल है भाइयों? मुख्तसर। अच्छा, तो क्यों उन्होंने मुख्तसर किया? मकसद कि जनाबत की हालत में या ऐसे ही कहीं चोट लग जाए तो बांध के आदमी वो मसह कर ले, बाकी बदन धुल ले, तो जो मकसद उन्होंने पूरा कर दिया। तो पूरी हदीस जिक्र करने की उन्होंने जरूरत नहीं समझी, इसलिए उनका मनहज ही शुरू किताबी में उन्होंने जिक्र कर दिया कि मैं इख्तसार से यहां बयान करता हूं। अच्छा, तो ये इसलिए, लेकिन सवाल ये है, इस हदीस पर गौर फिक्र करें, हदीस पर गौर फिक्र करें, यह हदीस के अल्फाज से क्या वाजह हो रहा है, हदीस मरफू है या मौकूफ है? इस हदीस के जाहिरी अल्फाज से हो रहा कि मौकूफ है, लेकिन हकीकत में क्या मौकूफ है मरफू है? हकीकत में पूरी हदीस सुनने के बाद वाजह होता है कि मरफू है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचाया गया, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिक्र किया और ये बताया। अच्छा, तो क्यों इब्न हजर रहिमहुल्लाह ने नहीं बयान किया कि हदीस मरफू है, क्यों वाजह नहीं किया? इसलिए इब्न हजर रहमतुल्लाह इख्तिसारन बयान करते हैं, इसीलिए इख्तिसारन बयान किया उन्होंने, तो वाजह नहीं किया। अच्छा, बहरहाल अब ये जो कहा इस हदीस में वाफ, हदीस में वाफ है, वाफ है यानी जिस तरह कहते हैं मुकम्मल ज़ईफ है, फी ज़ईफ एक तरह जरा तख़फीफ है, इबारा हदीस ज़ईफ और एक फी ज़ईफ उसमें कमजोरी है और हदीस ज़ईफ है, दोनों में फर्क। तो क्यों कहा? अब इधर ये रुआत को तलाशते हैं उनके बारे में, उनकी हालत, तो वो तमाम रुआत भाई उसमें सब फिका है, सब रावी फिका है सिवाय अज़ुबैर इब्न खुरैत, ये लैनुल हदीस ज़ईफ है और ज़ईफ होने के साथ साथ अकेले हदीस रिवायत कर रहे, कोई सपोर्ट नहीं कर रहा। तो ये कराओ, जब ज़ईफ हो और अकेले कोई और ये हदीस कोई सपोर्ट नहीं कर रहा, तो जरा इधर पे मजीद यानी शक हो जाता कि हदीस ज़ईफ है। अबू बकर इब्न अबी दाऊद कहते हैं, जिस तरह की सुनन दारकुतनी में है, लम यरवी अन अता अन जाबिर गैर ज़ुबैर इब्न खुरैत वलैस बिल क़वी, कि अता से जो रिवायत करते हैं जाबिर रज़ियल्लाहु अन्हु से, इनसे यानी अता से सिर्फ अज़ुबैर इब्न खुरैत ही हदीस रिवायत करते हैं और अज़ुबैर इब्न खुरैत ये कवी नहीं है यानी ज़ईफ। अच्छा, तो ये हो गया नंबर एक, ज़ईफ। ज़ईफ के साथ साथ इसमें भाइयों इख्तिलाफ भी है, इसमें क्या है इख्तिलाफ, इख्तिलाफ क्या है कि अल-औज़ाई रिवायत करते हैं, किनसे रिवायत कर रहे हैं? अता बिन अबी रबाह से, अता बिन रबाह पहला जो शजरा उसमें देखें, पहले शजरे में अता बिन अबी रबाह मौजूद है कि नहीं? हाँ। अच्छा, तो अता बिन रबाह उधर मौजूद है, यहां अज़ुबैर बिन खुरैत रिवायत करते हैं अता बिन अबी रबाह, फिर क्या कहते हैं जाबिर, और यहां अल-औज़ाई वही अता बिन अबी रबाह से रिवायत करते हैं और फिर जाबिर की जगह पर क्या कहते हैं इब्न अब्बास। इसको अहले इल्म कहते हैं इख्तिलाफ है कि देखिए इधर अता बिन अबी रबाह एक ही है, हदीस भी एक है, फिर रुआत में इख्तिलाफ हो गया, एक जाबिर कह रहा है कि इब्न अब्बास, तो इसको जरा शक की नजर से देखते हैं कि कहीं गड़बड़, कहीं गड़बड़।
तो ये इस सनद से जो रिवायत करते हैं वो अबू दाऊद रिवायत करते हैं हदीस नंबर 337, इब्नु माजा हदीस नंबर 572, इमाम अहमद मुजल्लद 5 पेज नंबर 173, इब्नु खुजैमा मुजल्लद 1 पेज नंबर 138 हदीस नंबर 273, और ऐसे इनके अलावा भी और इमाम रिवायत करते हैं। उनका इसनाद कहाँ है? अल-औज़ाई से। अल-औज़ाई के कहाँ है भाई? और यहाँ कौन रिवायत करते हैं? ज़ुबैर इब्नु खुरैब। तो अल-औज़ाई की इसनाद मुख्तलिफ है। आप लोग अभी रबाह के बाद इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा का जिक्र करते हैं, उनका लफ्ज़ इस तरह है, अन्न रजुलन अजनबा फी शिता, कि एक आदमी जुनूबी हो गया ठंडी में, उधर ये नहीं आया कि चोट उसे लगे, ठंडी में, फसअला, तो सवाल उसने किया, फ़उमिरा बिल-गुस्ल फ़ग़तसला, तो उसे जवाब दिया कि गुस्ल करो, तो उसने इग्तिसाल किया, फिर मर गया। فذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم को बताया गया, तो आपने कहा ما لهم قتلوه قتلهم الله, क्या बात है, क्यों उन्होंने इसको कत्ल कर दिया, अल्लाह ने कत्ल करे, ये गुस्से में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अल्लाहु आलम, मुराद इधर नहीं है, ये बद्दुआ, अल्लाहु आलम। المهم قد جعل الله الصعيد والتيمم طهورا, फिर हदीस ज़ईफ भी है भाई, قد جعل الله الصعيد والتيمم طهورا, अल्लाह तआला ने मिट्टी या तयम्मुम अल्लाह ने दी है जिसमें तहारत है। ये शक इब्न अब्बास से हुआ, फिर उसके बाद आपने या इब्न अब्बास से साबित किया। बहरहाल अब इससे दो रिवायतें, तो कौन सी रिवायत सही है, कौन सी रिवायत सही है, दूसरी की पहली, ये औज़ाई वाली, बिल्कुल औज़ाई वाली रिवायत ज्यादा अक़रब इला सवाब है। उसकी वजह यह है, अल औज़ाई काफी बेहतर और अफजल है ज़ुबैर इब्न खुरैक से, और फिर ऐसे ही ज़ुबैर इब्न खुरैक ने इजाफा भी किया उसने, क्या जिक्र किया, ज़ुबैर की हदीस में क्या क्या फर्क है भाई, दोनों मतन में जख्म आए और इधर दूसरे में जुनूबी, हाँ हाँ हाँ, तो वहां गोया ज़ुबैर इब्न खुरैक ने गोया क्या कहा, जबीरा वाला मसला उन्होंने पेश कर दिया। जबीरा वाला मसला वही है ना, अगर आदमी और आएगा फिकुल हदीस में, आदमी का हाथ टूट गया, पैर टूट गया, परेशान लगा लिया, डॉक्टरों ने कहा 3 महीने तक इसी हालत में रहेगा, मसह कर सकता है या नहीं, उसका निकालेगा तोड़ेगा, हर दिन 5 रोज जाके डॉक्टर के बाद फिर से परेशान बनवाएगा, आशक ये बुनियादी बात है, शरीयत में आसानी कायदा खुल लिया। लेकिन बहरहाल, लेकिन इस मसले में क्या हदीस से सही है, यही वाजबा की हदीस नहीं है, सही अली रजी अल्लाह अन्हु वाली हदीस ज़ईफ जिद्दन है, जोड़ ये टूट गया तो आपने कहा हदीस ज़ईफ जिद्दन है, और ये ज़ुबैर इब्न खुरैक ने जो रिवायत की है जिसमें की चोट लग गई और फिर उसको यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि बांध लेता, यानी वही जबीरा वाला हुक्म, ये जबीरा वाला हुक्म ज़ुबैर ने जिक्र किया, अल-औज़ाई ने नहीं जिक्र किया। अल-औज़ाई में क्या है, जनाबत हो गई, ठंडी गए, यानी ठंडी ज्यादा थी, और हो सकता है सफर में हो, गर्म करना आसान नहीं है, फजर का वक्त है मसलन, तो अल-मुहिम, तो इसमें ज़ुबैर इब्न खुरैक ने एक नई बात का इजाफा किया है, और एक नया उसका आ गया चोट लगना और जबीरा का मसला, तो ये ज्यादा जो है ज्यादा मुनकरा, ये ज्यादा मुनकरा। बहरहाल भाइयों, शायद अब इसके बाद आप लोग कुछ परेशान हो जाएंगे, लेकिन बहुत इख्तिसार के साथ दूसरी जो रिवायत औज़ाई की है इसमें भी इख्तिलाफ, यानी एक दो इख्तिलाफ हो गया, दूसरे में भी इख्तिलाफ, दूसरे में इख्तिलाफ ये है, कुछ लोगों ने इस तरह रिवायत किया है, औज़ाई अन अता इब्न अबी रबाह, औज़ाई रिवायत करते हैं अता से, और किसी ने और कुछ रुवात ने इस तरह रिवायत की है, अल औज़ाई قال بلغني عن عطاء, औज़ाई कहते हैं कि हमें पहुंचाया गया है अता इब्न अबी रबाह की यह हदीस, या अता इब्न रबाह की यह हदीस हम तक पहुंचाई गई है, बिमाना बीच में कोई वास्ता उसका जिक्र नहीं है। अब जब बीच में वास्ता उसका जिक्र नहीं है तो गोया इसनाद में एक मजहूल आ गया, और अगर मजहूल है तो हदीस को ज़ईफ कहा जाएगा। बहरहाल इस तरह ये दूसरी जो रिवायत है अबू दाऊद ने रिवायत की है, ये 337 इमाम अहमद ने, 573 दारकुतनी ने, बहरहाल इख्तिसार आप बात को समेट लें, इसमें और भी कुछ लंबी बातें हैं। दारकुतनी कहते हैं वो अरसल औज़ाई آخره عن عطاء عن النبي صلى الله عليه وسلم وهو الصواب, خلاصہ یہ ہے کہ یہ حدیث جو باب کا ہے یہ حدیث ضعیف ہے, قابل احتجاج نہیں ہے, یہ حدیث بھی کیا ضعیف ہے, لیکن اب جب ضعیف ہے بھائی اس سے پہلے والے بھی ضعیف ہے, تو پھر کیا اس طرح اب جبیرہ پر
चोट वोट लग जाए, प्लास्टर आप लगाए तो मसह नहीं कर सकते? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह। इधर मरवी है, सहाबा से कुछ आता इधर मंकूल है इस तरह। और फिर शरीयत के भाई बुनियादी मसला है ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, कि हर वो चीज जिसमें तंगी है परेशानी है तो वहां अल्लाह ताला ने आसानी दी है। वमा जअल अलैकुम फिद्दीन मिन हरज। अच्छा, अब इस हदीस में जो अल्फाज है उसकी वजाहत कर रहा हूं। अल्लज़ी शुज्जा, शुज्जा ये सिगा मबनी लिल मजहूल है, ये बाब कतला से है या दरबा से है। और ये अशज्जा जो है, अशज्जा ये लफ्ज जो माखूद है अशज्जा से, अशज्जा से मुराद क्या है? जख्म। और कब ये अशज्जा कहते हैं अरबी में? जब चेहरे पर हो या सर पर हो। अगर चोट सर पर हो या चेहरे पर हो तो उसको क्या कहा जाता है? शज्जा। और बाकी जिस्म में होगा तो क्या कहा जाएगा? बहुत सही, जराह या जुर्ह। तो फिर से मतलब ये भी अरबी के मुताल्लिक भाइयों, दुरुस में लुगत के भी मुताल्लिक कुछ वाज़े किया जा रहा है, सही हदीस पे तो है। तो बहरहाल अल्लज़ी शुज्जा ये सिगा मबनी मजहूल है, ये लिया गया अशज्जा से, शज्जा से मुराद वही जख्म, जख्म है। लेकिन शज्जा कहते हैं जब अगर ये चोट हो चेहरे पर या ऐसे ही सर पर और बाकी जिस्म में हो तो उसको अरबी में कहेंगे जुर्ह। तब मुमकिन है उर्दू जबान में दोनों के लिए जख्म इस्तेमाल किया जाए, चोट इस्तेमाल किया जाए। अल्लज़ी शुज्जा फिर हदीस में है यासिबा, यासिबा अला जिस्मिही या अला रासिही खिरका। अल यासिबा अल असाबा से लिया गया है, मुराद है इमामा, जिसका पगड़ी बांधे जाते उस तरह बांध लेना। फिर ऐसे ही खिरकतन का जिक्र आता है, खिरका, खिरका का जिक्र है, वो है यानी कपड़ा, यानी गालिबन जो पुराना कपड़ा होता है आदमी फेंकने के काबिल होता है तो उसको क्या करता है? उस कपड़े को लेता है तो बांधने वाने में इसमें इस्तेमाल आ जाता है। तो इस तरह ये फिरका का ये मुराद है। इस तरह हदीस मुताल्लिक की बातें मुकम्मल हो गई। फिकहुल हदीस ये बाकी है लेकिन वक्त खत्म होने वाला है और ये अगर शुरू करेंगे तो मुनासिब नहीं रहेगा, इसीलिए अब अपनी बात में इधर खत्म कर रहा हूँ। अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आप सभी को जज़ाए खैर दे जो इंतहाई शौक व मोहब्बत से सुन रहे हैं। अल्लाह ताला आप सभी को, हम सभी को इल्म नाफ़े अता करें, फिर अमल सालेह सुन्नत के मुताबिक अमल करने की तौफीक दे, तमाम किस्म के अमाल सालेह कबूल करें। अल्लाह ताला हम सभी को दुनिया में भलाई अता करे, आखिरत में भलाई अता करे। ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وصلى اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد.